right now, our special focus on Maharashtra, which is one of the worst affected states in the country, showing the maximum number of cases. Let's go across to Saurabh for more on that. And Saurabh, Maharashtra has reported 1,500 new cases. Mumbai, of course, remains a big, big worry. Absolutely. 800 new cases in Mumbai, and that is a huge worry. These cases were recorded in the last 24 hours, and they were reported on Wednesday. And that is something that perhaps authorities are now clearly aware that the cases are spiking in Mumbai. There's no sign of the growth rate or, you know, even the death rate coming down, because even the death rate has now gone up to 3.71%. So obviously, these are worries, which is why the authorities are now looking at also the future, the next 3 or 4 months. And to address that, what they're doing is they're building these massive COVID care centers. Now, if you look at Mumbai's figures, Mumbai has breached the 15,000 mark in terms of cases. And, you know, Maharashtra has breached the 25,000 mark. But, you know, as you see, 15,000 of those 25,000 cases, or nearly 26,000 actually cases, are from Mumbai, and that is the worry, because Mumbai is clearly the hot spot, not just in Maharashtra, but across the country. Yes, there are other municipal corporations like Pune, like Thane, like Navi Mumbai, like Malegaon, for example, which has seen a spike in cases. But even in Mumbai, you are seeing newer areas report cases. And the one thing common to the newer areas reporting cases is that they are mostly slum areas. And as you know, in slum areas, social distancing practically impossible. Water supply is thin, so washing hands also may be a challenge. And that is why the authorities are building these massive centers. Now, the commissioner of the MMRDA, which is the Mumbai Metropolitan Region Development Authority, spoke to NDTV's Abhishek Sharma and outlined what the MMRDA is doing, how it will go about in the next few months, and also, most importantly, said that infrastructure projects in Mumbai are definitely going to see a delay of 6 months going by the current conditions. So at least a delay of 6 months in infrastructure projects, which is not good news. ये एक अस्पताल है MMRDA का. MMRDA एक वो अथॉरिटी है जो मुंबई और उसके आसपास के इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए, ढांचे के लिए जिम्मेदार है. वो उनको बनाने का काम करती है, लेकिन ऐसी स्थिति में अब उसने अस्पताल बनाने का काम किया है. और ये अस्पताल के बारे में और जानकारी के लिए हमारे साथ खुद MMRDA के कमिश्नर साहब हैं, राजीव साहब. बहुत बहुत शुक्रिया आपने हमारे लिए वक्त निकाला. इस अस्पताल के बारे में आप क्या बताएं? ये अस्पताल जो है करीब करीब 1008 बेड का हॉस्पिटल हम बना रहे हैं 1.5 लाख स्क्वायर फीट की एरिया में, जिसमें नॉन ऑक्सीजन फैसिलिटीज 50% 504 बेड्स की है, और ऑक्सीजन सप्लाइड बेड्स जो है 504 है. ये हॉस्पिटल जो है वो सेमी क्रिटिकल पेशेंट्स के लिए हम बना रहे हैं, और इसके साथ साथ मेडिकल डॉक्टर्स के लिए अलग फैसिलिटी बना रहे हैं, नर्सेज के लिए अलग बना रहे हैं, लैब है, ईसीजी, एक्सरे, ऑल सॉर्ट्स ऑफ रिक्वायर्ड मेडिकल असिस्टेंट्स. या तो ये जो हम एरिया खड़े हुए हैं, ये नॉन ऑक्सीजन वाला, ये जो इस तरफ होगा ये नॉन ऑक्सीजन बेड्स होंगे, जहां पर 56 बेड्स का 56 बेड्स का एक एक इनक्लोजर होगा. और ये जो एरिया सामने आप इस अपोजिट देख रहे हैं वो ऑक्सीजन सप्लाइड बेड्स की होगी, और ये 26 बेड्स ईच के लिए 28 बेड ईच के लिए एक एक फैसिलिटी बनाई जाएगी इनक्लोजर. और दोनों तरफ इस हॉल के दोनों तरफ ये जो 40 मीटर की विड्थ है इसकी, इसके दोनों तरफ जो है टॉयलेट और बाथरूम फैसिलिटी बना रहे हैं. टॉयलेट और बाथरूम सबसे बड़ा क्रिटिकल पॉइंट है जहां पर मुश्किल है मुंबई के, क्योंकि ज्यादा अवेलेबल नहीं है. और जिन लोगों को आप क्वारंटाइन करना चाहते हैं या फैसिलिटी देना चाहते हैं, तो उनके लिए शायद ज्यादा नंबर चाहिए होंगे. जी हाँ, बहुत ज्यादा. मतलब हम ये सोचते हैं कि बाथरूम्स में या टॉयलेट्स में भीड़ ना हो, उस हिसाब से जो नॉर्मल स्टैंडर्ड हॉस्पिटल का होता है कि कितने पेशेंट्स के पीछे हम टॉयलेट और बाथरूम की फैसिलिटी देनी चाहिए और कितने नंबर देनी चाहिए, वो हम फॉलो कर रहे हैं. इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स फॉलो करते हुए दोनों तरफ जो हम बाथरूम की फैसिलिटी दे रहे हैं, ये प्रीफैब बाथरूम है, लेकिन उसके लिए जो हमें सीवर लाइन डालनी पड़ी है, वाटर सप्लाई लाइन डालनी पड़ी है, ये कम्प्लीटली नया काम है हमारे लिए. जो कि ये एग्जीबिशन ग्राउंड, ये पार्किंग लॉट हुआ करता था, यहाँ पर ये फैसिलिटी नहीं थी. आप उधर देखेंगे तो सीवर लाइन जो है, पूरी पाइप लाइन जो है वहाँ पड़ी हुई है, और वो हम आज डालने का काम कर रहे हैं. कल तक वो काम कंप्लीट हो जाएगा हमारा, और उसके साथ साथ जो है उसके ऊपर बाथरूम, प्रीफैब बाथरूम्स और
टॉयलेट्स आ जाएंगे। तो ये मुंबई में ये आइडिया क्यों आया है कि हमें ये इस तरीके के अस्पताल बना लेनी चाहिए? देखिए, एक जो लॉकडाउन पीरियड में एक स्ट्रेटजी होती है कि वी शुड फ्लैटन द कर्व सो दैट आवर कैपेसिटी टू ट्रीट पेशेंट्स, द नंबर ऑफ बेड्स वर्सेज नंबर ऑफ पेशेंट्स शुड मैच विथ ईच अदर, एटलीस्ट नंबर ऑफ बेड शुड ऑलवेज बी हायर देन द नंबर ऑफ पेशेंट्स। वो सिचुएशन जो है, चूंकि आप जानते हैं जैसा कि मुंबई इज वन ऑफ द मोस्ट द वर्स्ट अफेक्टेड प्लेस सो फार एज कोविड 19 इज कंसर्न, सो इन सच सिचुएशन when patient number of patients are increasing more than the number of beds available in the city, you need to create more capacity. And ye capacity kam samay mein war footing pe karna केवल यही एक रास्ता मुझे लगा कि ये हो सकता था। जब माननीय मुख्यमंत्री ने मुझसे कहा कि 28 अप्रैल को कि 1000 बेड आप बना सकते हो क्या, तो मैंने कहा या कोशिश करता हूँ। 2 मई को काम शुरू किया, 16 मई को ये उनको हम हैंडओवर करने के लिए पूरी तैयारी के साथ।